वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम क्रिस। तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ अगेन एक अनबॉक्सिंग शेयर करूंगी एंड दिस इज द ब्यूटीज बैग एंड ब्यूटीज बैग मुझे आज सुबह ही रिसीव हुआ है। तो फर्स्ट थिंग मैं आपको बता दूं, ये कुछ इस टाइप में रिसीव होता है एंड आप सोच रहे होंगे दिसंबर मंथ का बॉक्स है, बट नहीं है, ये है नवंबर मंथ का बॉक्स जो मुझे दिसंबर के एंडिंग में रिसीव हुआ है। सो आई थिंक इन्होंने मुझे बोला था कि आपका जो बॉक्स है वो रिटर्न वापस चला गया है। लाइक मेरा जो है उनको एड्रेस सही नहीं समझ आया तो ये वापस चला गया है नवंबर में एंड फिर मुझे ये दिसंबर में रिसीव हुआ है जो कि नवंबर मंथ का बैग है। सो ये मुझे सही नहीं लगा जो भी उन्होंने एक्सक्यूज दिया है मुझे, बिकॉज मैं जो है सब्सक्रिप्शन बॉक्स बहुत सारे ऑर्डर करती हूँ जो मुझे ऐसा है कि मुझे फिक्स सही टाइम में मिल जाता है, बट ये मुझे समझ नहीं आया था। बट मैंने उनका एक्सक्यूज समझ लिया कि चलो ठीक है, कोई नहीं हुआ है तो आप वापस सेंड कर दीजिए मुझे मेरा बॉक्स। एंड जब मुझे रिसीव हुआ तो मुझे लगा कि इन्होंने झूठ ही बोला है, क्योंकि इसके अंदर प्रोडक्ट्स भी जो है मुझे दो अलग ही मिले हैं। लाइक जो फोटोज मैंने देखी थी जिसके लिए मैंने ऑर्डर किया वो मिला ही नहीं। दैट्स वाई मेरे को लगा कि इन्होंने मेरे को बोलते हैं ना कि शांत करने के लिए, हाँ आपका बॉक्स आ जाएगा आपके पास, मतलब 1 मंथ बाद मिलेगा। सो फर्स्ट थिंग मैं आपको बता दूं, मैंने इसकी प्री बुकिंग की थी, जो मुझे प्री बुकिंग में भी ऐसी हालत में लाइक इनकी सर्विस बहुत खराब है गाइस, मैं सच बता रही हूँ। अगर मैं आपको बोलूँ कि आप ले लो तो आप मेरी बात मत मानना, क्योंकि मैं ऐसे बोलने नहीं वाली आपको। सो फर्स्ट थिंग, इनकी पैकेजिंग सही है, बहुत अच्छे से बबल रैप होके आया था, मेरे को बॉक्स पूरा अच्छे से बबल रैप होके आया था। एंड इसकी क्लोथिंग बैग में रिसीव हुआ है मुझे एंड वो भी बहुत अच्छे से रिसीव हुआ है, कोई भी प्रोडक्ट मुझे टूटा फूटा नहीं मिला है। तभी मैं आपको दिखाती हूँ मुझे क्या क्या रिसीव हुआ। सो फर्स्ट थिंग मैं आपको बता दूं गाइस, इसकी जो प्राइस है वो 499 प्लस शिपिंग के साथ आपको ये 599 में मिल जाता है। तो अभी मैं एक एक करके प्रोडक्ट दिखाती हूँ आपको। सो गाइस, जो फर्स्ट प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो इस बैग का स्टार प्रोडक्ट है एंड दिस इज द प्रोडक्ट गाइस। एंड ये जो प्रोडक्ट है ये है एक बैग, स्लिंग बैग आपको मिल रहा है, पार्टी वेयर बैग आप बोल सकते हो। आप इसे एज अ क्लच भी ले सकते हैं एंड इसके अंदर आपको चेन मिल जाता है कुछ इस टाइप का, बहुत ही ज्यादा लाइक बोलते ना, इसकी कंडीशन बहुत अच्छी है। मुझे ये बैग बहुत ज्यादा अच्छा लगा था। इस बैग के लिए मैंने ये वाला ऑर्डर प्लेस किया था एंड आई लव दिस बैग। एंड इसमें कोई चॉइसेस नहीं थी, वो रैंडमली आपको सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज बैग्स बहुत सारे थे। एंड कंडीशन की बात बहुत अच्छी है, इसमें मुझे अंदर एक जिप मिला है एंड पीछे एक जिप मिला है एंड मुझे गोल्ड ही चाहिए था, लाइक गोल्डन कलर ही चाहिए था एंड सिल्वर भी था, बट मैं सोच रही थी कि गोल्डन मिले बिकॉज हमारी बहुत सारी ड्रेसेस होती है जो गोल्डन के साथ जाती है। उसके साथ अगर आप इस टाइप का क्लच कैरी करें तो वाओ, बहुत ज्यादा अमेजिंग लगता है। एंड बैग की क्वालिटी ऑसम है, बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी है एंड आई लव दिस, बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। ब्लू प्लस आपको गोल्डन लीव्स में मिल रहा है, सो बहुत ही ज्यादा अच्छा बैग है। एंड ये हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है जो हमें रिसीव हुआ है, स्लिंग प्लस क्लच आप इसे बोल सकते हो। इसकी डिटेलिंग मैं आपको पास से बताऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बीड्स का जो है वर्क किया हुआ है, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग वर्क है एंड आई लव दिस बैग, तो मुझे बहुत अच्छा लगा है एंड ये हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है। सो गाइस, जो सेकंड प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो इस टाइप से मुझे बबल रैप होके आया है। लाइक ये है एक हाइलाइटर एंड दिस इज द ग्लैम अरोमा हाइलाइटर एंड ग्लैम अरोमा कॉस्मेटिक्स की तरफ से है ये एंड प्रेस्ड हाइलाइटर पैन एंड ये बहुत ही ज्यादा लाइक पिगमेंटेड है, बट मैं आपको सच बताऊं तो मैं इसे शायद ही ओपन करूं बिकॉज ये जो है इस टाइप के कंटेनर मिला है मुझे, इसके अंदर मुझे इसको वापस फिल करना है तो बहुत ज्यादा लाइक मैस होने वाला है। तो आप देख सकते हैं इसका जो प्रोडक्ट है कुछ इस टाइप का। पैकेजिंग मुझे सही नहीं लगी है, पैकेजिंग वाइज बोलो तो अच्छी नहीं, बट आई थिंक ये इसका पिगमेंटेशन बहुत ज्यादा अच्छा होने वाला है। तो मैं ज्यादा हाइलाइटर यूज नहीं करती हूँ तो शायद मैं ये किसी अपने लाइक बोलते हैं ना गिव अवे में ऐड कर दूं, तो इसलिए मैं इसे ओपन नहीं करूंगी गाइस। एंड इसके साथ मिलता है ये कंटेनर जिसमें आपको इसे फिल करना होता है बिकॉज आप इसे ऐसे यूज नहीं कर सकते हो। ओके, सो गाइस ये हमारा मेकअप प्रोडक्ट है जो मुझे रिसीव हुआ है, सेकंड प्रोडक्ट है ये हमारा एंड क्वाइट नाइस है, बट पैकेजिंग वाइज बोलूँ तो ज्यादा अच्छी नहीं है बिकॉज इसको रिसीव मतलब आप इसमें रिफिल करोगे ना तो आपका बहुत सारा प्रोडक्ट वेस्ट होने वाला है। सो मुझे इतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा, बट पिगमेंटेशन वाइज मैंने इसकी पिक्चर्स देखी है, बहुत ज्यादा अमेजिंग मतलब लाइक पिगमेंटेशन आपको हाइलाइटर की तरह आप यूज कर सकते हो, बट मैं ज्यादा यूज नहीं करती हूँ तो शायद मैं ये गिव अवे में ऐड कर दूं। सो ये हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है गाइस। सो गाइस, जो नेक्स्ट प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो एक मेकअप ब्रश मुझे मिला है, लाइक बहुत ही क्यूट है, बट पिक्चर्स मुझे कुछ और लाइक मिली थी। लाइक ये रोज शेप में एक मेकअप ब्रश था जो बहुत ज्यादा सुंदर लग रहा था। मैं यही कई पिक्चर्स आपको लाइक मेंशन कर दूंगी, बट मुझे लास्ट में ये वाला पीस रिसीव हुआ है एंड मेरे पास ऐसा है, सो मुझे वापस रिसीव हुआ है।
अच्छा है, इसके ब्रिसल्स बहुत ज्यादा सॉफ्ट है, बट ये है कि आपको पिक्चर्स कोई और शो और आपको प्रोडक्ट कुछ और मिले तो अच्छा नहीं लगता है आपको, बिकॉज आप उसके लिए पे करते हो एंड आपको कुछ और रिसीव हो। सो कोई नहीं, चलिए कुछ नहीं, एक मिल गया है तो कोई बात नहीं। सो ये नेक्स्ट प्रोडक्ट के गाइस जो मुझे रिसीव हुआ है, ये भी बहुत ज्यादा क्यूट है। रोज गोल्ड इसकी जो है फिश शेप है एंड इसके ब्रिसल्स बहुत ज्यादा सॉफ्ट है। सो आई लव दिस एंड बहुत ही ज्यादा क्यूट है। सो गाइस जो नेक्स्ट प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो है एन बाय बे लिपस्टिक एंड मैं आपको इसे ओपन करके बताती हूँ बिकॉज ये पूरा सील पैक है। सो आई थिंक इसको ओपन कर देना चाहिए मुझे। इसका शेड बहुत प्यारा है गाइस, बहुत ज्यादा प्रिटी शेड है। लाइक आपको रेड शो हो रहा होगा बट ये रेड नहीं है, ये पिंकी रेड कलर है, थोड़ा सा पिंकी टोन आएगा इसमें एंड ये बहुत ज्यादा अमेजिंग लग रहा है। बट मैं इसे स्वेच नहीं करने वाली हूँ बिकॉज अभी मैं यूज कर रही हूँ एक एन बाय बे का लिपस्टिक। सो मैं अभी इसे स्वेच नहीं करूंगी और ये शेड जो है मैं यूज कर रही हूँ अभी एक, तो अभी शायद मैं इसको स्वेच ना करूँ। एंड ये शेड बहुत ही जरा प्रिटी लगता है। लाइक अगर आपकी डस्की स्किन टोन है या अगर आप फेयर हो तो दोनों लाइक आप यूज कर सकते हो। बहुत ही ज्यादा अमेजिंग शेड, आई लव दिस शेड गाइस, बहुत ही ज्यादा प्रिटी लग रहा है। सो मेकअप में हमें एक और ये वाला प्रोडक्ट रिसीव हुआ है। सो गाइस जो लास्ट प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो एक रिप्लेसमेंट प्रोडक्ट है बिकॉज उन्होंने मुझे कुछ और शो करवाया था। लाइक टी लाइट कैंडल था जो कि दिवाली के लिए था आई थिंक, बट दिवाली तो निकल गई है। बट अभी इन्होंने चेंज करके मुझे ये वाला दिया है बिकॉज दिवाली चली गई है, नेक्स्ट दिवाली तक वेट कौन करेगा। सो ये है बियॉन्ड मस्कारा एंड ये अगेन मुझे ब्यूटीज लैब में एक रिसीव हुआ था एंड मैंने ये यूज नहीं किया था गाइस। आई थिंक मैंने गिव अवे में दिया था, आई थिंक मुझे याद नहीं आ रहा है, बट मैंने ये यूज नहीं किया था। सो मैं नहीं बता सकती, बट ये है कि ये मेकअप प्रोडक्ट मुझे अगेन एक रिसीव हुआ है। सो मुझे हंसी भी आ रही थोड़ी सी। सो ये नेक्स्ट प्रोडक्ट है गाइस मुझे रिसीव हुआ है जो। सो गाइस ये था मेरा आज का अनबॉक्सिंग वीडियो एंड ये नवंबर मंथ का एडिशन मुझे अच्छा लगा था फोटोज में, बट मुझे जो प्रोडक्ट रिसीव हुए हैं लाइक ऐसा मुझे धोखा देने वाली बात हो गई है कुछ। आपको लाइक बैग देके झांसा दे दिया है एंड प्रोडक्ट सारे अलग अलग हो गए हैं। मुझे सिर्फ प्रोडक्ट जो रिसीव हुए गाइस वो है लाइक हाइलाइटर मिला है, प्लस मुझे जो बैग मिला है वो एंड एन बाय बे की लिपस्टिक। बाकी दो प्रोडक्ट जो मुझे आप देख रहे हो रिसीव हुई है वो बिल्कुल भी वो प्रोडक्ट नहीं है जो मुझे मतलब फोटोज में उन्होंने दिखाई थी। सो थोड़ा सा लाइक बोलते हैं ना डिसअपॉइंटेड हो गया है मेरे लिए। लाइक मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ बिकॉज आप जब भी कोई सब्सक्रिप्शन बॉक्स ऑर्डर करते हो या कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो ऑनलाइन तो आप यही सोचते हो जो चीज मैंने अपनी आंखों से देखी या जो चीज उन्होंने आपको दिखाई है कि यही आपको प्रोडक्ट मिलेगा, डब्बा खोलने के बाद आपको अगर कुछ और मिले तो थोड़ा सा आपको दुख होता है। वो भी इतना वेट करने के बाद, लाइक 1.5 मंथ हो चुका है मेरा एंड लाइक मेरे लिए बहुत ज्यादा हेडेक वाला ये बात है कि यार ऐसा क्यों कर रहे हैं, पता नहीं, समझ में नहीं आ रहा। ओके ये है कि मुझे इस बैग में क्या क्या पसंद आया मैं आपको बता देती हूँ। बैग बहुत ज्यादा अच्छा है गाइस, लाइक क्वालिटी वाइज बहुत अमेजिंग है एंड लाइक ऐसा है ना कि हाँ बहुत ही ज्यादा पार्टी वेयर लुक आने वाला है। लिपस्टिक एन बाय बे की बहुत ही ज्यादा अमेजिंग शेड मिला है, प्लस आपको ब्रांडेड लिपस्टिक मिल रही है, बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। हाइलाइटर बहुत ज्यादा अमेजिंग है, मैं यूज नहीं करती तो क्या वो आप लोग अगर यूज कर रहे हैं तो आप ये परचेज कर सकते हैं। एंड हाइलाइटर पिगमेंटेशन वाइज बहुत अच्छी है बट मैं यूज नहीं करती हूँ इसलिए मैंने आपको अच्छे से नहीं दिखाया है बिकॉज मुझे शायद तक गिव अवे में ऐड कर दूं, इसीलिए मैं वो यूज नहीं करना चाहती थी। बाकी दो प्रोडक्ट मैं नहीं बोलूंगी बिकॉज वो मेरे मन के हिसाब से नहीं आया है, इसीलिए मैं नहीं बोलने वाली। बिकॉज मुझे वो रोज शेप वाला जो है ब्रश चाहिए था, वो सच में बहुत ज्यादा ऐसा लग रहा था कि बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल था, बट ये है कि फिश शेप वाला मेरे पास है इसलिए मेरे को ज्यादा पसंद नहीं है। बाकी वो बहुत ही ज्यादा क्यूट है। तो गाइस मैं इसकी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। आई होप शायद आप लोगों को नवंबर मंथ का क्यूरेशन ना मिले इनका, बट इनका दिसंबर मंथ का जो है क्यूरेशन बॉक्स ऑन है तो आप उसकी बुकिंग करवा सकते हैं। बट मेरे मन की बात मैंने बता दी है कि लाइक मुझे नहीं पता कि सारे लोग मतलब उनके कस्टमर के साथ वो ऐसा करते हैं कि नहीं करते, मुझे नहीं पता, बट मेरे साथ हुआ है तो मुझे लगा कि मेरे सब्सक्राइबर के साथ मुझे शेयर करना चाहिए। सो इसलिए मैंने ये बताया कि मुझे लाइक इस टाइप से है कि नवंबर मंथ का बॉक्स मुझे दिसंबर मंथ में मिला है एंड आपकी चॉइस है आपको परचेज करना चाहते हैं कि नहीं। बट प्रोडक्ट्स की बात करूँ तो बहुत ही ज्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स है एंड दिसंबर मंथ का आप जाके चेक कर सकते हैं। मैं डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक छोड़ दूंगी तो वो डायरेक्टली आपके उनके इंस्टाग्राम हैंडल में जाके खुलेगा तो आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस आई होप आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो आपको करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड अगर आप मेरे वीडियोस मिस नहीं करना चाहते हैं तो आपको करना है बेल आइकन को हिट करके मेरे कोई भी लेटेस्ट वीडियोस मिस ना करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, बाय बाय, टेक केयर।